दोस्तों अगर आप लोग Redmi 5A फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हैं और आप लोगों का स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय जो है वीडियो में साउंड नहीं आता है, ठीक है, जो भी स्क्रीन रिकॉर्डिंग होता है दोस्तों उसमें साउंड नहीं आता है, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग Redmi 5A फ़ोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते समय आप लोगों के वीडियो में साउंड नहीं आता है तो आप लोग कैसे जो है उसको ऑन कर सकते हैं और आप लोगों के स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो में साउंड आने लगेगा। ठीक है, तो आप लोगों को सबसे पहले क्या करना है, यहाँ पे जो है नोटिफिकेशन वाला बार को यहाँ से नीचे खींचना है और इसको यहाँ से स्क्रॉल करना है ये साइड। ठीक है, और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिया गया है, आप लोगों को इसमें दबा करके रखना है। ठीक है, जैसे ही आप लोग दबा करके रखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं ऊपर में सेटिंग दिया गया है, आप लोगों को सेटिंग में क्लिक कर देना है। सेटिंग में क्लिक करने के बाद आप लोगों को साउंड सोर्सेस में क्लिक कर देना है। यहाँ पे साउंड सोर्सेस में क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे जो है माइक सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे माइक सेलेक्ट है, तो आप लोगों को यहाँ पे माइक सेलेक्ट कर लेना है, आप लोगों के स्क्रीन रिकॉर्डिंग वीडियो में साउंड आने लगेगा।